हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों, आज एक नया टॉपिक लेकर आए हैं, सर्दी खांसी बुखार कोल्ड कफ। इसके लिए एक होम्योपैथिक इफेक्टिव मेडिसिन में बता रहा हूं, वो आप यूज करें। हेजलैब का ड्रॉप्स नंबर 1 ACC ड्रॉप 10-10 बूंद 1 चम्मच गुनगुने पानी में डाल के दिन में 3 टाइम लें। इससे आपको सर्दी खांसी बुखार हाथ पैर दर्द सिर दर्द में काफी राहत मिलेगी। इसे आप एज ए प्रिवेंटिव डोज अपने पास हमेशा रखें। साथ में आप कैम्फर क्यू इनहेल करें। जो छींकें आ रही हैं, सिर दर्द है, भारीपन है, उससे कैम्फर सूंघने से काफी राहत मिलती है। और साथ में गरारे करें, गुनगुना पानी का उपयोग करें। थैंक यू वेरी मच।